ये है नीला गुंबद, लाहौर का मसरूफ तरीन इलाका, जहां जदीद तर्ज का पार्किंग प्लाजा तामीर किया जा रहा है। यहां पाइलिंग वर्क का आगाज हो चुका है। ड्रिलिंग के साथ साथ स्टील के केजेस भी जमीन में दाखिल किए जा रहे हैं। ये मरहला मुकम्मल होने के बाद यहां एक्सकेवेशन यानी खुदाई का अमल शुरू होगा। ये एक जदीद तरीन पार्किंग प्लाजा बनाया जा रहा है, जिसमें 400 गाड़ियों और 800 मोटरसाइकिलों की पार्किंग की सहूलत मौजूद होगी। ग्राउंड फ्लोर पर खूबसूरत पब्लिक सिटिंग एरिया और जदीद अंडरग्राउंड साइकिल मार्केट भी इसी प्लाजा के अंदर बनाई जाएगी। इस मंसूबे की तकमील से नीला गुंबद और अनारकली के इलाके में पार्किंग के मसाइल में नुमाया कमी आएगी और शहरियों को एक जदीद और सहूलत से भरपूर निज़ाम में असर होगा। मज़ीद अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलें।